بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. ترجمة. إن الذين بلا شبه ولو يكتمون جو چھپاتے ہیں ما ان باتوں کو انزلنا جنہیں ہم نے نازل کیا من البینات واضح کر کے والہدا اور ہدایت من بعد ما بعد اس کے کہ بیناہ بیان کیا ہم نے اس کو للناس لوگوں کے لیے فی الکتاب کتاب میں اولئک وہ لوگ یلعنہم اللہ لعنت ہو ان پر اللہ کی ویلعنہم اللاعنون اور لعنت ہو ان پر لعنت کرنے والوں کی. الا الذین مگر وہ لوگ تابو جنہوں نے توبہ کی واصلحو اور درست ہو گئے وبینو اور صاف صاف بیان کیا فاولائک پس وہ لوگ اتوب علیہم متوجہ ہوتا ہوں میں ان پر وانا التواب الرحیم اور میں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہوں. ان الذين بلا شبہ بولو کفروا جنہوں نے کفر کیا وماتوا اور وہ مر گئے وہم کفار حال یہ کہ وہ کافر تھے اولئک وہ لوگ علیہم ان پر لعنت اللہ اللہ کی لعنت والملائکتی اور فرشتوں کی والناس اجمعین اور تمام لوگوں کی خالدین فیہا ہمیشہ رہیں گے وہ اس میں لا یخفف کم نہیں کیا جائے گا عنہم ان سے العذاب سزا ولا هم ينظرون اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 159 سے لے کر آیت نمبر 162 تک ہم نے تلاوت اور ترجمہ سنا. ان آیات میں رب العالمین نے اہل کتاب کا تذکرہ کیا ہے اور اہل کتاب کا تذکرہ پیچھے آیا تھا جہاں تحویل قبلہ کا مسئلہ تھا. تحویل قبلہ کے مسئلے کے ساتھ یہود اور نصارہ نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کریم کی شریعت کی تکذیب اور تردید کی تھی، حالانکہ وہ یہ سب کچھ جانتے تھے. الحق من ربک فلا تکونن من الممترین، آپ ان لوگوں کی ان بیہودہ باتوں سے گھبرائیے مت، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ من جانب اللہ ہو رہا ہے اور یہ درست ہو رہا ہے، آپ کو شک میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. بیچ میں پھر ایمان والوں کو ان حالات پر آنے پر
صبر کی تلقین کی گئی کہ اگر یہ لوگ آپ کو برا بھلا کہتے ہیں آپ کے دین کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کو برا بھلا کہتے ہیں آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے استعینوا بالصبر والصلاة صبر کرو نماز پڑھو رب کائنات تمہارے ساتھ ہے ان اللہ مع الصابرین پھر ایمان والوں کو بتایا یہ جو لوگ کفار مشرکین یہود نصارہ تمہارے اوپر تانے کستے ہیں تمہارے دین کے بارے میں بھلا بھلا کہتے ہیں یہ تمہارے لیے آزمائش ہے اور آزمائش تمہاری صرف یہاں تک نہیں ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ تم کو اور طریقوں سے بھی ہم آزماتے ہیں تمہیں ڈر اور خوف کے ذریعے سے مال میں کمی زیادتی کر کے بھوک کے ذریعے سے اور کئی طریقوں سے تم کو آزمایا جاتا ہے پھر جب تم ان آزمائش میں پاس نکل جاتے ہو وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ پھر تمہارے لیے بشارت ہوتی ہے خوشخبری ہوتی ہے جنت کا پروانہ ہوتا ہے اور مصیبت کے آنے پر ایمان والے گھبراتے نہیں کہتے من جانب اللہ ہے اللہ جس حال میں رکھتا ہے وہی حال ہمارے لیے خوش ہے اچھے حالت ہو شکر کرتے ہیں اور اگر پریشانی کے حالات ہو تو صبر کر لیتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون آج یہ پریشانی ہے چلی جائے گی یہ پریشانی تو کیا ہے مجھے ہی باقی نہیں رہنا ہے مجھے ہی پروردگار کے پاس جانا ہے یہ پریشانی کیا رہ سکتی ہے چند دن رہے گی اس کے بعد ٹھیک ہو جائے گا علیہم صلوات من ربہم و رحمہ واولئک هم المهتدون پھر تعمیل قبلہ کے ساتھ صفا مروہ کی طرف آ گئے تھے صفا والمروہ من شعائر اللہ وہاں پر ایمان میں داخل ہونے والے صحابہ کو تردد ہو رہا تھا کہ ایسا لوگ ہم یہ جو سعی کر رہے ہیں جو ہم نے یہاں پر اصناف اور نائلہ نام کے بت رکھے ہوئے تھے اور اہل مدینہ نے لات کو رکھا ہوا تھا تو ان کو شک تھا کہیں آج بھی ہم اس بت پرستی میں نہ ہو کہیں ایسا نہ ہو اس سعی میں ہمارے پیچھے وہی ہو کہ ہمیں کوئی ثواب نہیں ملا ہو رب نے فرمایا تھا نہیں من شعائر اللہ یہ اللہ کے عوامر میں سے حکموں میں سے ہے یہ ساری باتیں یہود نصارہ کی کتابوں میں لکھی ہوئی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے ان کے ساتھ یہ یہ حتیٰ کہ آپ کا حلیہ مبارک تھا آپ کے اخلاق مبارک تھے آپ کا کردار مبارک تھا یہاں تک کہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فارس سے چلتے ہوئے غلام بنتے ہوئے راہبوں کی خدمت کرتے کرتے یہاں پر پہنچ گئے تھے انہوں نے اہل کتاب سے سنا تھا کہ آخری زمانے میں جو نبی آئیں گے وہ صدقہ نہیں کھائیں گے لیکن جب ان کو ہدیہ دیا جائے گا قبول بھی کریں گے اس کو کھائیں گے بھی چنانچہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان لانے سے پہلے صدقے پہ حضور لیے اور کہنے لگے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرے پاس کچھ صدقے کے حضور ہیں ان کو قبول کر لیجیے آپ نے فرمایا مستحقین کو بلایا ان کو تقسیم کر دیا خود نہیں کھائے پھر کچھ دنوں کے بعد اور حضور لے گئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حضور ہدیہ ان کو قبول کیجیے آپ نے خود بھی نوش فرمایا اور صحابہ کے درمیان بھی ان کو تقسیم کر دیا یہاں تک کی عادتیں اور یہاں تک کے اخلاق اور یہاں تک کے اعمال اہل کتاب کی کتابوں کے اندر درج تھے لیکن اس سب کے ہونے کے باوجود وہ ہٹ درمی پر ڈٹے ہوئے تھے اور خود تو تھے ہی گمراہ لوگوں کو بھی گمراہ کرتے تھے ان کو صحیح بات نہیں بتاتے تھے بلکہ ان کو غلط بات غلط تشریحات اور غلط تعلیمات دیتے تھے اس غلط تعلیمات دینے کا اور حق بات کو چھپانے پر رب کائنات نے تنبیہ کی کیا ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب
बिला शुबा वो लोग जो छुपाते हैं इल्म को, कौन सा इल्म? जो रब्बुल आलमीन ने वाज़े अल्फाज में बयान किया जिसके अंदर हिदायत है, और हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन और शरीयत को पूरा करने में हिदायत है। मिन बादिमा बय्यनाहु लिन्नास फिल किताब, बाद इसके कि लोगों के लिए हमने उस किताब में उसको वाज़े तौर पर बयान किया। किताब कौन थी? किताब से मुराद कुरान नहीं, किताब से मुराद अहले किताब की किताब तौरात या इंजील है, जिन किताबों के अंदर हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइल और फजाइल को बयान किया गया था। वो उन बातों को छुपा लेते थे, लोगों के सामने उन बातों को बयान नहीं करते थे। क्यों? इसलिए कि अगर उन सच्ची बातों को ये बयान कर लेते तो लोग यहूदी और ईसाई तो सारे इस्लाम कबूल कर लेते, और इस्लाम कबूल कर लेते इनकी चौधराहट खत्म हो जाती, इनकी पीर मुरीदी खत्म हो जाती, इनकी अना परस्ती खत्म हो जाती। लिहाजा ये सच्ची बात को छुपा लेते थे। उसको इल्म से उलमा ने ताबीर किया है कि इस आयत से मालूम हो जाता है इल्म का छुपाना ये हराम है, ये नाजायज है। एक इल्म वो होता है जो हर मुसलमान के लिए सीखना जरूरी होता है, और हर मुसलमान का उससे बाखबर होना जरूरी होता है। अगर वो किसी के पास वो इल्म है तो हर बंदे तक उसका पहुंचाना ये फर्ज है, ये लाजिम है, ये जरूरी है। लेकिन अगर सही बातों को भी कोई आलिम दीन छुपा लेता है तो वो इस आयत की वईद में दाखिल हो जाता है। जैसे फराइज से तो इनकार कर नहीं सकता है, लोगों को इसको बता तो नहीं सकता कि नमाज फर्ज नहीं है, लेकिन हाँ कुछ बदबख्त लोग इस वक्त भी दुनिया के अंदर मौजूद है जो नुसूस का इनकार कर देते हैं। जैसे एक बदबख्त दुनिया के अंदर शायद अभी भी मौजूद है जो यह कहता है जो कुरान करीम के अंदर आया सला नमाज, इससे मुराद नमाज नहीं है, इससे मुराद दुआ है, और अरबी जबान के अंदर सलाह के माने दुआ कहते हैं। और सच्ची बात है अरबी जबान में सलाह के माने दुआ के आते हैं। तो जिस आदमी के सामने ये कहा जाएगा तुमको इन मौलवियों ने बेवकूफ बना के रखा है, सलाह के माने दुआ के आते हैं, अरबी की जो डिक्शनरी उठा कर देख लो उसमें इसके लुगवी माना दुआ क्या है। लेकिन उसने छुपा लिया। क्या छुपा लिया? इस सलाह की तशरीह हदीसे मुबारका में आई है, कौल से भी फेल से भी, आपने इशाद भी फरमाया और आपने करके भी दिखाया इन्हीं आयतों के ज़िम्न में कि सलाह के लुगवी माना दुआ क्या आते हैं, इस्तिलाह माना ये जो नमाज की हयत है तकबीर तहरीमा क़याम क़िरात रुकू सुजूद, ये सलाह के इस्तिलाही माना ये आते हैं। अब ये बंदा ये कहता है सलाह के लुगवी माना ये, तुम जो डिक्शनरी चाहते हो वो उठाकर देख लो, इन लोगों को बेवकूफ बनाया, छोटे से तबका बेवकूफ बन गया और उसकी बात को मान लिया। बल्कि अगर आप इंटरनेट पर देखेंगे जावेद गांधी नाम से एक लईन और मर्दूद इंसान इस वक्त पड़ोस के मुल्क के अंदर मौजूद है, उस बदबख्त को गुज़श्ता साल यहाँ के गुमराहों ने बुला लिया था और उसके जरिए से कुरान और हदीस की गलत तशरीहात की जाती थी। वो मिर्जा कादियानी का छोटा भाई है जो कुरान और हदीस की गलत तशरीह वो कुर्बानी का सिरे से इनकार कर देता है, जिस कुर्बानी को रब ने कहा फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, जिस कुर्बानी का हुक्म कुरान ने दिया हो वो बदबख्त इस कुर्बानी का इनकार कर देता है। वो बदबख्त ये कहता है मिंबर और मेहराब अहले इल्म के हाथ में नहीं होना चाहिए, मिंबर और मेहराब अहले सियासत के हाथ में होना चाहिए। बल्कि आप उसकी बकवास को बहुत ज्यादा सुनेंगे तो जो गौर से उसकी बातों को सुनता उसको मालूम हो जाता है ये कितना गुमराह हो चुका है। और जो पढ़े लिखे जाहिल दुनिया में है, जो अपने आप को कहते हैं हम मॉडर्न मौलवी हैं, हम मॉडर्न दीनदार हैं, वो गुमराह हो जाते हैं। तो गुमराह होने के लिए शैतान को खुली ढील दी गई है,
और राह रास्त पर आने के लिए तो कांटों पर चल के आना पड़ता है, बहुत सी गुमराहियों को ख्वाहिशात नफ्सानिया को छोड़ के आना पड़ता है। लिहाजा जब उनको वो बताता है भाई तुमको दिल्ली जाना है, मैं तुमको प्लेन में ले जाऊंगा, ये क्या तुमको छकड़े में ले जा रहे हैं, बैलगाड़ी में ले जा रहे हैं, दिल्ली पहुंचना मेरे साथ चलो, हवा पहुंचाना चाह रहा है, नमाज भी नहीं, रोजा भी नहीं, जकात भी नहीं और कुर्बानी भी नहीं, हज भी नहीं, वो इन तमाम फराइज का इनकार करता है, लेकिन इस अंदाज में इनकार करता है, आम आदमी उसकी बातों को देखकर बेवकूफ बन जाता है। वो इंसान बनता है जिसको कुरान हदीस पर नजर नहीं होती है, या उसको बड़ों पर और कुरान हदीस पर एतिमाद नहीं होता है। जो मॉडर्न, सीधे लफ्ज में कहा, जो मॉडर्न दीनदार बनते हैं वो गुमराह हो जाते हैं। उस आदमी ने इस तरीके से इनकार किया, उसको कहते हैं इत्मान इल्म, इन फराइज का इनकार उस जैसे गुमराह करते हैं। लेकिन इसके अलावा जो दीन की बातें लेकिन फर्ज के दर्जे में थोड़ी है, वुजूब के दर्जे में या सुन्नत के दर्जे में, उनका इनकार और या उनका इत्मान। मिसाल किसी सुन्नत के बारे में कहने भाई ये कोई जरूरी नहीं है ही नहीं, मिसाल पगड़ी है, आम इंसान पगड़ी नहीं पहनता है, उम्मत का 95% तबका हुआ है जो पगड़ी नहीं पहनता है, लेकिन पगड़ी का इनकार भी नहीं करता, इमामे का इनकार भी नहीं करता है। जो इनकार करेगा फासिक और फाजिर कहलाएगा, जो अमल नहीं करेगा सवाब के अंदर कमी हो उसको जरूर होगी, लेकिन उसको फासिक नहीं कहेंगे, उसको नौज बिल्ला काफिर नहीं कहेंगे, नहीं अमल कर रहा है, नहीं कर रहा है, लेकिन हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाईनी अमल रहा है इमामा टोपी पहन लेना, इल्ला माशाल्लाह बीच बीच में जवाज के लिए इसको छोड़ नहीं दिया है, नहीं पहनी है पगड़ी। अगर उम्मत का 95% पगड़ी इमामा नहीं पहनता है तो न पहनने की वजह से सवाब के अंदर कमी तो जरूर आएगी, लेकिन एक आदमी को जो सिरे से इनकार ही कर देगा है ही नहीं, इसको कहते हैं कितबाने इल्म। यह एक आदमी कहता है दाढ़ी का सिरे से इनकार ही कर देता है, दाढ़ी शरीफ में कोई चीज नहीं है, या उसकी गलत तावील करता है, गलत तावील करता है, जैसा कि एक बंदे खुदा ने लिखा अपनी किताब के अंदर, दाढ़ी लंबी चौड़ी रखना कोई जरूरी नहीं, बस दूर से दिखे इसके चेहरे पर थोड़ी सी दाढ़ी है, मुसलमान दिखे वो, बस इतनी दाढ़ी रखना काफी है, हालांकि ये दाढ़ी की तशरी के खिलाफ है, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल और फ़ौल के खिलाफ है, इसको भी कितमान के अंदर दाखिल किया जाएगा, जिसको शरीयत के अंदर अहकामे इलाहिया और सुन्नत नबविया को छुपाया जाना, या तो सिरे से उम्मत को महरूम रखना या गलत ताबीरात करना, ये यहूद और नसारा दोनों काम करते थे, ये तौरात और इंजील के अंदर गलत ताबीर और तशरीह भी करते थे और सिरे से बात को छुपा भी लेते थे, तो दोनों बातों की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से बहुत सख्त वईद आई है। लेकिन बात उलूम वो होते हैं जिनका हर इंसान को जानना कोई जरूरी नहीं है, जैसा उलमा उन मसाइल को बयान भी नहीं करते, तो मसाइल को बयान न करने की वजह से अहले इल्म कितमाने इल्म में इल्म के छुपाने की वईद में दाखिल नहीं होंगे। मिसाल उसकी अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी हो गया, रहमान अर्श पर मुस्तवी होगा कैसे हो गया, हर मुसलमान को ये जानना कोई जरूरी नहीं है। अहले इल्म के दरमियान इसमें बहुत सारे मुख्तलफ ही अकवाल है, किसी ने कहा ये, किसी ने ये, किसी ने ये, अब जब आवाम इस बात में पड़ जाएगी तो आवाम को समझ में तो आएगा नहीं, आवाम गुमराह हो जाएगी और फिर वो ये सोचने लग जाएगी कि अल्लाह कुर्सी पर बैठा है तो अल्लाह कैसे देखता होगा, अल्लाह के बैठने की हैयत क्या होगी, ऐसा सोचना भी इंसान को गुमराह कर देता है। इसलिए हदीस पाक के अंदर आता है अल्लाह की जात के बारे में मत सोचो, अल्लाह की कुदरत के बारे में सोचो, अल्लाह इसने इतना बड़ा आसमान बनाया, इतना बड़ा चांद सूरज जमीन मौत हयात ये सब, वो अल्लाह कितना बड़ा होगा हमें कुछ नहीं मालूम है, वो कैसा है हमें कुछ नहीं मालूम है, लेकिन जिस अल्लाह ने ये सब कुछ बनाया वो अल्लाह वराउल वरा है। हदीस के अंदर कुरान के अंदर आता है ला तखुदू सिनतुन वला नौम, रब्बुल आलमीन पलक झपकने के बराबर भी उसको ऊंघ नहीं आती है। अब
कैसे अल्लाह को ऊब नहीं आती है, आती है नहीं आती है, इसकी गहराई में बंदा जाएगा तो फिर देखा, अच्छा फिर अल्लाह की आंख भी है, फिर अल्लाह कैसे देखता होगा, अच्छा अल्लाह की कितनी आंखें हैं। जब ये बातें सोचने लग जाएगा वो गुमराह हो जाएगा। इसके जहां ऐसी बातें आती है वहां उलमा खाली तर्जमा कर कर या मोटी सी बात कहकर आगे चले जाते, कोई तशरीह उस पर नहीं करते, इसलिए कि आवाम को वो समझने की और उनको अपने इल्म में लाने की कोई जरूरत नहीं है। जो अहले इल्म है वो उस पर गोताजनी करते, वो उससे गुमराह नहीं होते बल्कि उनको उससे और फिरासत मिल जाती है। तो अगर ऐसी बातें और ऐसी बातें आप उनसे पूछ लेते, उलमा से पूछ लेते, वो नहीं बताते, वो कितमाने इल्म में नहीं होगा। कभी कभी बेवकूफ होता बंदा, कहता जी असाबे कैफ के कुत्ते का रंग क्या था। मैंने कहा तुम्हें क्या लगा, निकलो यहाँ से। मैंने कहा देखो हमने सुना इल्म का छुपाना हराम है। मैंने कहा ठीक है, वो तेरे जैसे जाहिल को बताना भी हराम है, कि जो तेरे जैसे बेवकूफ होगा उसको ऐसे ऐसी बातें बताना भी हराम है, जैसे वो हराम है ऐसे ये भी हराम है। इस चीज से लेना क्या है कि असाबे कैफ का कुत्ता कैसा था, वो काला था, सफेद था, गोरा था, क्या मतलब है इससे? इससे जन्नत तो मिलेगी नहीं और न जानने से दोजख में तो जाएंगे नहीं। ऐसी बातों के पीछे लग जाना कि ये क्यों था, ये कैसे था, ये गलत है, और फिर उलमा इसका जवाब नहीं देते हैं, तो जवाब नहीं देने की वजह से अहले इल्म इसकी वईद में दाखिल नहीं हो देंगे। जो वईद यहाँ पर आई है उस वईद में दाखिल नहीं होंगे। हाँ, जो उम्मत के लिए बातें जरूरी है वो बतानी जरूरी है, इसीलिए कहा जाता है, इसीलिए उलमा बहुत सारे बदनाम भी होते हैं कि भाई आगे पीछे कुछ बताते रहते, ये गलत ये गलत ये गलत, और बहुत सारे उलमा से बड़ी आवाम नाराज होती है। क्यों? वो सही बात बताते हैं, वो बताते भाई ये जो कुछ तुम कर रहे हो, ये जो सूद खा रहे हो, ये जो रिश्वतें तुम ले रहे हो, ये जो तुम दाढ़ियां कटा रहे हो, ये जो तुम अपनी लड़कियों को आरा फिर रहे हो, जो तुम अपनी लड़कियों को एडवर्टाइज बना के शोरूम में रख रहे हो, ये सब गलत है गलत है गलत है। इस गलत को सुनने के लिए उम्मत तैयार नहीं है, उनको चाहिए बेटा बेटा। लेकिन ये अहले इल्म की जिम्मेदारी है, अगर ये अहले इल्म नहीं बताएंगे अपनी बेटी को पेंट शर्ट पहनाना यह हराम है, ये अहले इल्म नहीं बताएंगे तो कौन बताएगा? ये अहले इल्म नहीं बताएंगे रिश्वत लेना रिश्वत देना यह हराम है तो कौन बताएगा? ये अहले इल्म नहीं बताएंगे कि दाढ़ी कटाना हराम है तो कौन बताएगा? ये बताना उम्मत के लिए जरूरी है। अगर जो उम्मत को ये बुरी लग जाए, अगर जो उम्मत को ये कड़वी लग जाए, बाज दफा कहते हैं जी ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए जिससे मुसलमान का दिल टूट जाए। मैंने कहा अगर दिल को साफ सुथरा रख कर जहन्नम में भेज दिया तो फिर तो उससे बड़ा जुर्म है ये। कहते जी लोगों को बहुत बुरी लगती है ये, तो बुरी तो दुनिया में जरूर लगती है, लेकिन अगर एक ने भी अमल कर लिया तो इंशाल्लाह कहने वाले का भी बेड़ा पार, उसका भी बेड़ा पार होगा। और अगर कहा नहीं मेरे मुक्तदी खुश रहने चाहिए, मेरे मिलने जुलने वाले खुश रहने चाहिए, मैं इनको कुछ नहीं बताऊंगा, तो ये ठीक है। एक साहब ने बड़े अल्लाह वाले से कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 20 साल इमामत की, एक मुक्तदी भी मुझसे नाराज नहीं हुआ। तो वाला ने बर्जस्ता कहा इसका मतलब है तुमने 20 साल हक बताया ही नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता है, हक बताओ लोग नाराज ना हो जाए, ये तो बनी हुई बात है। जब नबी ने हक बताया तो चचा कहने लगा तब लगा या मोहम्मद, तो कौन सा बहुत बड़ा अल्लाह वाला आ गया, तो हक बताए तेरे मुक्तदी नाराज ना हो जाए। तो बहुत सारे आवाम उलमा से बदजन होती है, वैसा है वो तैसा है, और जो बेचारा आम होता है वो सोचता है वाकई वो नीचे जहरी है इंसान, वो ऐसे नहीं क्योंकि उसके नफ्स के खिलाफ कोई बात कही है, और उसके नफ्स के खिलाफ उसने बेचारे ने गलत समझ लिया उसके नफ्स के। ये बोलवी को एक खतीब को एक इमाम को एक इल्म वाले को उसको क्या चट्टी पड़ी है कि किसी को टाले पर आएगा, वो एक आम बात कहता है तो जिसके अंदर वो कमी होती है वो कहता है मैं ही, और आज ऐसे जुमात पर वो ही निशान, उसको कोई पता नहीं होता निशाना कौन होता, एक जनरल सी बात। और ये हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था, जब आप अलैहि सलातो वसलाम किसी सहाबी के अंदर कोई कमी देखते थे
तो आप अलैहि सल्लम मिंबर पर आम बात कहते थे, ऐसा करना गलत है, ऐसा करना गुनाह है, ऐसा सही है, ऐसा गलत है। तो फिर जिसके अंदर गलती होती थी वो खुद अपने आप को सुधार लेता था। ऐसे खुतबा भी लोग उलमा लोग भी करते, एक आम सी बात कह देते, आम उन्नास के सामने रख देते, तो कुछ को अच्छी लगती है, कुछ को बुरी लग जाती है। तो जो सही बात है जिसका उम्मत तक पहुंचाना जरूरी है वो पहुंचाई जाएगी, और जिसका पहुंचाना जरूरी नहीं है उसको नहीं पहुंचाएंगे। वो कितमाने इल्म नहीं होगा, वो इल्म का छुपाना नहीं होगा। लेकिन हक बात को दबा के रखना, छुपा के रखना, उस पर वही क्या है, वो ये है, أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون। जो बात लोगों को बतानी है नहीं बता रहा है, अल्लाह की लानत हो उस पर, और लानत करने वालों की लानत हो उस पर। और हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब काफिर मर जाता है तो उसके चेहरे को मारा जाता है, फिर वो चीखता और चिल्लाता है, तो फिर ये सारे जानवर जो नबातात हैवानात सब उसकी चीखों पुकार को सुनते हैं, सिवाय जिन और इंस की। तो वो जो वहां से बदवा निकलती है वो लाना, या जब लोग बुरे अमल करते हैं उसकी वजह से इंसानी आ जाती है, फिर जानवर इंसानों पर लानत करते हैं, बदवा करते हैं कि तुम्हारी नफूसत की वजह से हमारी खुराक भी बंद हो। वो लाइनों लानत करने वाले उनको लानत कहते हैं। ये वो मतलब इल्ला लदीन तबू असलहू, मगर उन अहले किताब में से बाज वो थे जिन्होंने तौबा कर ली, वसलहू अपने अमाल को ठीक कर लिया, व बयनू और जो कुछ उनको उम्मत को बताना था वो बता दिया, फौलाइका तुबु अलैहिम, वैसे लोग हैं जिन पर अल्लाह मुतवज्जे हो गया, यानी उनको तौबा की तौफीक दे दी। ये बराए रास्त आयत तो अहले किताब के लिए, लेकिन उमूम तमाम अहले इल्म के लिए। वानतवाबुर रहीम, और मैं बहुत ज्यादा तौबा को कबूल करने वाला और मेहरबानी करने वाला हूँ। यानी बंदा कितने बड़े गुनाह करके आएगा, कितमाने इल्म जैसा गुनाह करके आएगा इल्म को छुपा कर, लेकिन फिर अल्लाह से तौबा करेगा। अल्लाह फरमाते वानतवाबुर रहीम, बहुत ज्यादा तौबा को कबूल करने वाला और रहम करने वाला हूँ। इन्नल लजीन कफरू व मातू व हुम कुफार उलाइक अलैहिम लानतुल्लाह वल मलाइकति वन नास अजमईन, बिना शुबा वो लोग जिन्होंने कुफर किया और कुफर की हालत में वो दुनिया से चले गए, व हुम कुफार वो काफिर ही थे, तो उलाइक अलैहिम लानतुल्लाह वल मलाइकति उन पर अल्लाह की लानत हो, फरिश्तों की लानत हो, और तमाम दुनिया के इंसानों की लानत हो। बराए रास्त किसी आदमी को मुखातब बनाकर लानत नहीं भेज सकते, अमूमी तौर पर कुफार के लिए लानत भेज सकते, मुतय्यन करके किसी काफिर को भी लानत नहीं कहनी है, तो फिर एक मुसलमान को लानत कहना कैसे जायज हो जाएगा। और ये लफ्ज लानत ये औरतों के अंदर आम है, मर्दों के अंदर खास है। मुफस्सिरीन ने लिखा है सिर्फ लफ्ज़ लानत ही इस्तेमाल करना गुनाह नहीं है, बल्कि लानत के मुतरादिफ जो लफ्ज है उनका बोलना भी ये लानत ही है, और लानत आम इंसान के लिए इस्तेमाल करना नाजायज है, गुनाह है। ये हमारी कश्मीरी में बहुत कहते हैं औरतें पेज लाना, कश्मीरी जबान बहुत ज्यादा इसको कहा जाता है, उर्दू और दीगर जबानों के अंदर भी कहना। लानत का लफ्ज इस्तेमाल कर लेना हर आदमी के लिए बहुत बड़ा गुनाह है, उस आदमी के लिए जिसके बारे में यकीन हो जाए कि ये कुफर पर इसका इंतकाल हो गया है, फिर उसके लिए कह सकते इस पर अल्लाह की लानत आई, इस पर अल्लाह की फिटकार आई। लेकिन जो जिंदा है काफिर को भी नहीं कहना है, उमूम कहना है, खसूस नहीं कहना है, तो मुसलमान को मुसलमान के लिए लानत लफ्ज इस्तेमाल करना ये दुरुस्त नहीं है। उसके मुतरादिफ लफ्ज क्या है, तू मर्दूद है, ये मर्दूद भी लानत ही का एक लफ्ज है। ऐसे जब तू रांदा दरगाह हो जा, जो अल्लाह की रहमत से तू दफा हो जा, ऐसा लफ्ज कहना ये भी लानत के मुतरादिफ है। इन तर इस तरह के अल्फाज कहने का न ये कुफार के लिए मुनासिब है मुतय्यन करके, और मुसलमान के लिए तो किसी हाल में दुरुस्त है ही नहीं।
हाँ उमूमी तौर पर कुफार के लिए क्या सकते खुसूस टारगेट करके उन्होंने इसको मना किया है, तो जब उनको नहीं कह सकते एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को ऐसा लफ्ज नहीं कह सकता है। इस तरह के जितने भी गाली के अल्फाज है उनको जबान पर लाना भी बहुत बड़ा जुर्म हो जाता है। इसलिए ईमान वाले को कहा अपनी जबान पर लगाम दे के रखना। जो आदमी जबान पर लगाम दे के रखता है वो बहुत गुनाहों बुराइयों से बच जाता है, और जिसकी जबान बेलगाम चलती है तो उससे गुनाह भी बहुत ज्यादा हो जाते हैं। पर जो लोग कुफ्र की हालत में मर जाएंगे उन लोगों के लिए दुनिया वाले तो लानत करेंगे, फरिश्ते भी लानत करेंगे, अल्लाह भी लानत करेंगे, और आखिरत में उनके लिए क्या होगा, खालिदीन फीहा, हमेशा उस दोजख में रहेंगे। ला युखफ्फफु अन्हुमुल अज़ाब, ये दोजख का अज़ाब उनको कम नहीं किया जाएगा। वला हुम युंज़रून, और कहेंगे रब्बा थोड़ी देर के लिए मोहलत दे दे हम दोबारा तौबा तिल्ला करके आ जाएंगे। रब्बी गन्ना, वो सांस जो चल रहे थे वहां तुमको इजाजत थी, वहां मोहलत थी, अब जब यहाँ पर आ गए हो अब तुमको मोहलत भी नहीं मिलेगी, वो घड़ी बड़ी सख्त और कठिन घड़ी होगी। अल्लाह उस वक्त से हम सब की हिफाजत फरमा और दुखुल जन्नत के जो असबाब और आमाल है वो वाले करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।